हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल अनमोल वचन। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ये हेयर कंडीशनर आपके बेजान बालों को सिल्की और शाइनी बना देगा। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। आजकल के बढ़ते पॉल्यूशन से हमारे बालों में भी कई तरह की समस्याएं आने लगी हैं और इस बारिश के मौसम में हमारे बालों को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिससे हमारे बाल ड्राई, रफ और टूटने भी लगते हैं। और फिर अपने बालों की समस्याओं को दूर करने के लिए हम मार्केट से कंडीशनर्स लेके आते हैं, जो हमारे बालों के लिए बहुत ही ज्यादा हार्मफुल भी होता है। इसके प्रयोग से हमारे बालों पर बैड इफेक्ट पड़ता है और साथ ही साथ ये बहुत ही कॉस्टली भी होता है, जिससे कुछ लोग तो खरीद लेते हैं लेकिन कुछ लोग इसे इस्तेमाल नहीं करते हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ होममेड हेयर कंडीशनर, जो आपके बालों की सभी प्रॉब्लम्स को दूर करके आपके बालों को बनाएगा शाइनी, सिल्की, थिक और लॉन्ग भी। और तो और ये ज्यादा महंगा भी नहीं है। तो आइए जानते हैं इस कंडीशनर के बारे में कि इसे बनाना कैसे है। इसे बनाने के लिए हमें कुछ सामग्री चाहिए, जो कि है 200 मिलीलीटर नारियल का दूध। नारियल में विटामिन ई पाया जाता है, जो बालों को टूटने से बचाता है और उसमें नमी प्रदान करता है। कोकोनट से आप अपने सिर की अन्य समस्याओं जैसे खुजली, डैंड्रफ और बालों के दो मुहे हो जाने की समस्याओं से भी निजात पा सकते हैं। कोकोनट मिल्क लेते समय याद रखें कि इसमें कोई भी फ्लेवर मिक्स ना हो, जैसे कि इसमें कोई भी एसेंशियल ऑयल आपको ऐड नहीं करना है। नंबर 2, 3 चम्मच एलोवेरा जेल। एलोवेरा जेल हमारे बालों के लिए बहुत ही ज्यादा लाभदायक होता है। ये हमारे बालों को सिल्की बनाता है और इसे टूटने से भी बचाता है। ये हमारे बालों की ड्राइनेस को दूर करता है। नंबर 3, विटामिन ई की 3 कैप्सूल्स। विटामिन ई बालों की खोई हुई नमी को वापस लाता है। तो आइए जान लेते हैं इसे बनाने का तरीका क्या है। इस कंडीशनर को बनाने के लिए एक क्लीन बाउल लें और उसमें कोकोनट मिल्क यानी कि नारियल का दूध निकाल कर इसमें एलोवेरा जेल डाल दें और इनको अच्छे से मिक्स कर लें। फिर इसमें तीनों विटामिन ई कैप्सूल के ऑयल को भी मिक्स कर दें। फिर इस कंडीशनर को थोड़ा थिक बनाने के लिए 2 घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रखें। 2 घंटे बाद इसको बाहर निकाल लें। अब आप खुद देख सकते हैं कि ये कंडीशनर थिक हो जाएगा और आपके हेयर पे अप्लाई करने के लिए बहुत ही इजी हो जाएगा। अब आप इस कंडीशनर को किसी भी कंटेनर में रख दें और इस कंडीशनर को यूज करने के लिए आप अपने बालों को पहले शैम्पू से वॉश कर लें, फिर इसे अपने बालों में लगाएं और फिर थोड़ी देर बाद अपने बालों को पानी से धो लें। इस कंडीशनर को आप 2 हफ्ते तक इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे आपके बालों को कोई नुकसान नहीं है, बल्कि ये आपके बालों को लंबा, घना, स्वस्थ और शाइनी भी बना देगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज हमारे चैनल अनमोल वचन को लाइक व सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू।